लगातार हो रही बारिश के चलते सिलीगुड़ी से सिक्किम जाने वाली 10 नंबर राष्ट्रीय सड़क पर फिर कुछ जगहों पर भूस्खलन होने की आशंका बढ़ गई है। ये जानकारी NHDICL की ओर से दी गई है। सेती झोड़ा, सेल्फी दारा, बिरिकदारा, लिखुवीर, मल्ली, भालूखोला समेत अन्य जगहों पर स्थिति खतरनाक बनते जा रही है। भूस्खलन होने की आशंका को देखते हुए पहले से ही जगह जगह पर JCB समेत अन्य उपकरणों को तैनात किया गया है। जिला पुलिस ने मौसम ठीक होने पर ही पर्यटक और आम लोगों को सिलीगुड़ी से सिक्किम के बीच आवाजाही करने की सलाह दी है।